बहुत ही अच्छा रहा और उन्होंने जी जान लगा दी इस फिल्म के फाइट्स बनाने के लिए, अपनी जान तक लगा दी, तब जाकर सिनेमा इतना बड़ा हिट हो ही गया। रश्मिका मंदाना ने सलमान खान को फोन कर कहा कि ईद मुबारक और हिट भी मुबारक। कोई संजय साहब, कोई सिकंदर साहब। सलमान खान तो शर्म से कुछ बात ही नहीं कर पाए। जो भी था, सिनेमा तो बड़ी ही सफलता से पूरी हो चुकी। आगे चलकर भाई अभी कितने मूवीज निकालते हैं हम आपको बताएंगे। बने रहिए हमारे चैनल से। मिस्टर एनिमल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। लेकिन इस हरकत की वजह से गुस्से ने मुझ पर फुल कंट्रोल ले ली।